सत श्री अकाल, बहुत स्वागत। डे टू डे न्यूज़ इंडिया देख रहे हो तुसी। सारा चैनल थोड़े नाल वादा करता है बिल्कुल निरपक्ष होकर पत्रकारिता करांगे। साडा कोई भी पत्रकार ना किसी तो कोई तोहफा लवेगा ना इश्तिहार। असीं दबे कुचले लोगों की आवाज़ बनांगे। इस दे नाल सारे चैनल का मकसद होवेगा लोकतंत्र दे चौथे थंब नूं मुड़ तों मजबूत करना। मध्य प्रदेश की ट्रैजेडी तो बाद पंजाब गवर्नमेंट ने भी कोलड्रिफ कफ सिरप की सेल डिस्ट्रीब्यूशन ते उसके यूज़ ते तुरंत बैन लगा दिता है। होर ਜਿਹੜੇ भी राज ने जिद्दां हरियाणा, उत्तर प्रदेश ते केरला ने भी सेम सिरप ते रिस्ट्रिक्शन ला दिते ने ते हुण पंजाब सरकार ने भी ये वड्डा फैसला लिया ते कोलड्रिफ सिरप ते तुरंत बैन लगा दिता है। इस स्टैप का मकसद है बच्चों की सेफ्टी इंश्योर करना ते फ्यूचर इंसीडेंट्स प्रिवेंट करना। तुहानूं दस देना भी मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट दे विच 16 बच्चों की मौत हुण तक जो है इस सिरप नूं कंज्यूम करने के कारण हो चुकी है। ये पर्टिकुलर कफ सिरप है कोलड्रिफ जो बच्चों नूं प्रिस्क्राइब किया गया सी। इस इंसीडेंट के बाद पंजाब गवर्नमेंट ने भी सेम सिरप ते कंप्लीट बैन लगा दिता है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट विच अगस्त तो अक्तूबर 2025 तक 16 बच्चों की मौतां हुईयां ने। इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग कोलड्रिफ कफ सिरप दे विच लैब टेस्ट दे विच 48.6% दी जो है डाइथलीन जो है ग्लाइकोल DEG इनू शॉर्ट फॉर्म दे विच भी कहते हैं, ये सबसटांस मिली है जो बहुत ही टॉक्सिक है तो जानलेवा है। ये सबसटांस बच्चों की डैथ का मेन रीजन बनया। इस कफ सिरप दे विच इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा मिली है। डॉक्टर ते अथॉरिटीज़ इस गल नूं बहुत सीरियस लै रहे हैं। हुण मध्य प्रदेश दे विच डॉक्टर प्रवीण सोनी नूं जो है अरेस्ट किया गया जिन्होंने बच्चों नूं कोलड्रिफ सिरप प्रिस्क्राइब किया सी। इस दे नाल नैशनल ह्यूमन राइट कमीशन NHRC ने भी जो है मध्य प्रदेश, राजस्थान ते उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट नूं नोटिस जारी किया है ते 2 हफ्ते दे विच डिटेल्ड एक्शन रिपोर्ट उन्होंने मंगी है। ये इंसीडेंट सानू एक बहुत वड्डा लैसन दिंदा है। मिनिस्ट्री ऑफ हैल्थ ने सारे स्टेट्स नूं अलर्ट भी कर दिता है कि बच्चे की सेफ्टी लई ड्रग्स ते स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग बहुत जरूरी है। माँ प्यो नूं, पेरेंट्स नूं भी जो है अवेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी सिरप या फिर मैडिसिन नूं इस्तेमाल करन तो पहला डॉक्टरां दी प्रॉपर गाइडेंस लैनी बहुत जरूरी है। ते सारी दवाइयां नूं एक बार जरूर चैक करना भी जरूरी है। उहदे विच किस कैमिकल दी, किस सबसटांस दी किन्नी मात्रा है वो जानलेवा हो सकती है या फिर नहीं हो सकती है। सानू चाहिए कि असी अपने बच्चों की हैल्थ ते खुद रिस्पोंसिबल रहिए। किसी भी सिरप या फिर मैडिसिन नूं बिना डॉक्टर दे सजैसट करके ना यूज़ करिए ते जो है सेफ्टी पहला प्रायोरिटी होनी चाहिए है। सानू उम्मीद है कि गवर्नमेंट की एक्शन ते अवेयरनैस स्टैप्स फ्यूचर दे विच होर बच्चों की जान बचाने दे विच जरूर हैल्प करेगी। फिलहाल दे लई यही वड्डी खबर सामने आ रही है भी पंजाब दे विच भी कोलड्रिफ कफ सिरप नूं बैन कर दिता है। तो इस तरीके की देश ते दुनिया की होर वड्डी खबरां जानने के लिए तुसी बने रहो डे टू डे न्यूज़ इंडिया के नाल। मेरे दो इजाजत। सानू हर किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ते लाइक शेयर सबसक्राइब करना ना भुल्यो।